हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट राइस क्रैकल्स। ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, तो आइए शुरू करते हैं। एक पैन में 1 कप से थोड़ा कम पानी गरम करें। उबाल आने पर इसमें नमक स्वाद अनुसार डालें। थोड़ा थोड़ा करके चावल का आटा मिक्स करते रहिए। हमने यहाँ टोटल हाफ कप चावल का आटा यूज़ किया है। अब बाकी का चावल का आटा भी डालकर अच्छे से मिक्स करते रहिए। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद इस पे लिड रखकर 15 मिनट तक साइड में रख दें। पास में फ्राई करने के लिए तेल गरम कर लें। 15 मिनट के बाद जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून जीरा, 1/4 कप रोस्टेड खिसा हुआ सूखा नारियल, 2 टीस्पून सफ़ेद तिल, सूखे हुए करी पत्ते, क्योंकि इस पर्युषण स्पेशल रेसिपी में हमने कोई भी लीलोतरी यूज़ नहीं की है, बारीक कटी हुई सूखी हरी मिर्च और 1 टेबलस्पून घी डालकर इसका डो तैयार करें। इसे अच्छे से मैश करते हुए बाइंड कर लें। 1 टीस्पून घी या तेल से ग्रीस कर लें। डो का एक पोर्शन लेकर ग्रीस की हुई प्लास्टिक शीट पे रखें। अपनी फिंगर्स को ऑयल से ग्रीस करके इसे हल्के हाथों से टैप करते हुए राइस क्रैकल तैयार करें। अब इसे डीप फ्राई कर लें। ग्रीस की हुई प्लेट से प्रेस करके भी आप राइस क्रैकल तैयार कर सकते हैं। अब इसे डीप फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लें। इसी तरह बाकी के क्रैकल्स भी फ्राई कर लें और ठंडे होने के बाद एक एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।